आरव और अनन्या की मुलाकात कॉलेज के पहले दिन हुई। आरव थोड़ा शर्मीला और अंतर्मुखी था, जबकि अनन्या जीवन से भरी हुई, हर किसी के साथ हंसी मजाक करती रहती थी। दोनों में दोस्ती हुई, जो धीरे धीरे गहरी होती गई। आरव के लिए अनन्या एक खास जगह बना चुकी थी। उसका हंसना, उसकी बातों का अंदाज, उसकी छोटी छोटी बातें आरव को खुशी देती थी। आरव ने कभी खुलकर अनन्या से अपने प्यार का इजहार नहीं किया, लेकिन उसकी खामोशी में छुपे इशारे, उसकी आंखों की चमक और उसके हर छोटे बड़े काम में अनन्या के लिए चिंता, ये सब कुछ अनन्या महसूस करती थी। परंतु उसने कभी इस बारे में बात नहीं की, शायद उसे भी डर था कि कहीं ये दोस्ती इस इजहार से खत्म न हो जाए। कॉलेज के 3 साल बीत गए। इस बीच दोनों ने एक दूसरे के साथ कई पल बिताए, हंसी के, उदासी के, सपनों के। लेकिन आरव ने कभी अपने दिल की बात नहीं कही। उसने खुद को समझा लिया था कि शायद उसकी खामोश मोहब्बत ही काफी है, और उसने अनन्या को खोने के डर से उसे कभी कुछ नहीं कहा। कॉलेज खत्म होने के बाद अनन्या को एक बड़े शहर में नौकरी मिल गई। आरव वही छोटे शहर में ही रह गया, जहां वह अपनी पढ़ाई जारी रखना चाहता था। दोनों ने वादा किया कि वे संपर्क में रहेंगे, लेकिन जैसे जैसे समय बीतता गया, उनकी बातचीत कम होती गई। एक दिन अनन्या ने आरव को फोन किया। उसकी आवाज में एक अजीब सा दर्द था। उसने आरव को बताया कि उसकी शादी तय हो गई है। आरव के दिल में मानो तूफान आ गया। उसकी खामोश मोहब्बत, जिसका उसने कभी इजहार नहीं किया था, आज उसे अंदर से तोड़ रही थी। लेकिन उसने अनन्या को बधाई दी और खुशी जताई, जैसे कुछ हुआ ही न हो। शादी के कुछ दिन पहले अनन्या अपने पुराने दोस्तों से मिलने आई, जिसमें आरव भी था। जब वे दोनों अकेले बैठे थे, अनन्या ने पहली बार आरव से पूछा, तुमने कभी कुछ क्यों नहीं कहा? आरव की आंखों में आंसू थे, लेकिन उसने मुस्कुराते हुए कहा, कभी कभी खामोशी भी प्यार की एक जुबान होती है। मैंने सोचा, अगर मेरे प्यार में सच्चाई है, तो तुम इसे बिना कहे ही समझ जाओगी। अनन्या की आंखों में भी आंसू आ गए, लेकिन उसने भी मुस्कुराते हुए कहा, शायद हम दोनों ने ही ज्यादा सोच लिया। लेकिन जो हो रहा है, शायद वही सही है। वहां से वापस जाने के बाद आरव ने अनन्या को एक आखिरी बार देखा और अपने दिल में उसे हमेशा के लिए यादों में बसा लिया। अनन्या ने भी आरव को एक आखिरी अलविदा कहा और अपनी जिंदगी में आगे बढ़ गई।